तो सिर्फ आपको 2 बूंद देनी है, 2 बूंद में आपका पपी फुल हैवी हो जाएगा भाई, गारंटी के साथ में। वेलकम टू बिच्छू डॉग कैनल। तो भाई आज की अपनी वीडियो है पपीज के ऊपर। जो अपने डॉग के पपी है, छोटे हैं बड़े हैं, जड़ से भी है भाई, जिनका वेट नहीं बढ़ता, खाना नहीं खा रहे हैं भाई, तो उस पर्पज पर आज की अपनी वीडियो है, उस टॉपिक पर, ठीक है। तो भाई जो मेन रीजन है पपीज का वेट ना बढ़ने का या जो भी है, सारी चीजें मैं आपको बताता हूँ। तो वीडियो ने ज्यादा शेयर कर दो और कमेंट कर लो, पहले ही कर लो भाई, और पेज ना कर लो फॉलो, इंस्टा पे भी, फेसबुक पे भी और यूट्यूब पे भी। तो चलिए भाई वीडियो शुरू करते हैं। आज की टॉपिक नंबर 1 भाई, जो अपना पपी है, देखो पहले तो अपनी जारी देख लो भाई, क्वालिटी चेक कर लो, वेट चेक कर लो, है ना, फुल रिंकल फेस में है भाई। तो भाई इसकी डाइट क्या है, इसका शेड्यूल क्या है, सारी चीजें मैं आपको बताता हूँ। तो भाई सबसे पहली बात तो ये है कि भाई अपने पप्पी को हेल्दी कैसे रखे, खाना पीना कैसे खाएगा डॉग, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको अपने बच्चे का, जो छोटा बच्चा है उसकी एज मतलब मदर के पास से जब आ जाता है, तो उसके बाद सबसे पहले तो आपको उसकी डिवॉर्मिंग करनी है भाई। डिवॉर्मिंग का क्या सिस्टम है? डिवॉर्मिंग का सिस्टम ये है कि भाई लगा लो, आपको डिवॉर्मिंग जब करोगे, जैसे आपने आज कर दिया, तो उसके 25 दिन बाद या 1 महीने के बाद दोबारा डिवॉर्मिंग करनी है। तो डिवॉर्मिंग का शेड्यूल होता है भाई महीने 2 महीने में, 2 महीने ज्यादा हो जाते हैं। जो पप्पी होता है उसकी तो हर महीने होती है भाई, ठीक है, 25 दिन से 1 महीने के अंदर। जो अडल्ट डॉग होते हैं उनकी 3 महीने में एक बार होती है भाई। और जो पपीज होते हैं भाई, पपीज की होती है सिरप से डिवॉर्मिंग, और जो अडल्ट डॉग होते हैं उनकी होती है टैबलेट से, ठीक है। तो भाई जो पपीज होते हैं उसके लिए मैं लेके आता हूँ ये डिवॉर्मिंग। आप किसी भी पेट शॉप पे चले जाना तो उसको बोल देना कि भाई पपी की डिवॉर्मिंग करनी है, तो डिवॉर्मिंग की वो जो भी सिर्फ बेस्ट होगा वो दे देगा। तो मैं ये लेके आया हूँ भाई, ये कैट में भी यूज होता है और डॉग में भी यूज होता है, क्योंकि मेरे पास कैट भी है, तो मैं दोनों को इसी डिवॉर्मिंग कर दूंगा। जोया की भी डिवॉर्मिंग इससे ही करूंगा और जैरी की भी। तो भाई मेन जो सबसे मेन बात है वो डिवॉर्मिंग ही है, क्योंकि इनके पेट में कीड़े वीड़े हो जाते हैं, तो उससे इनको मतलब खाने में, पेट में दर्द होता है, कई चीजें होती है, तो इससे थोड़ी वेट लॉस हो जाता है, इनका वेट नहीं बढ़ा पाते। तो सबसे पहले तो आपको डिवॉर्मिंग करनी है, ठीक है भाई। चेक कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, जो भी है। वैसे तो आप पेट शॉप पे जाके नाम ले देना भाई, डिवॉर्मिंग करनी है, अलग अलग सिरप मिल जाएंगे अच्छे अच्छे। बाकी अगर आपको यही लेना तो स्क्रीनशॉट ले लो, ये ले लेना। दूसरी चीज है भाई लीवर टॉनिक। जो पपीज होते हैं उनका लीवर टॉनिक, डिवॉर्मिंग करने के बाद में आपको उनको लीवर टॉनिक चलाना है। लीवर टॉनिक आप सबसे ज्यादा भाई चला हुआ है ये लीवर 52 का, हिमालय का आता है लीवर 52 पपीज का, डॉग का आता है भाई, वो यूज कर सकते हो आप। अगर आपको यूज नहीं करना तो भाई ब्रोटोन के नाम से आता है, ब्रोटोन यूज कर सकते हो। टॉनिक है। उसके बाद में जो आता है, जो सिर्फ आपको 2 बूंद देनी है, 2 बूंद में आपका पपी फुल हैवी हो जाएगा भाई, गारंटी के साथ में, ठीक है। तो उसका नाम है बोनीसाइन। बोनीसाइन के नाम से भाई सिरप आता है। वो आपको सिरप, अगर आपका पपी में वेट है भाई 2-2.5 किलो, तो आपको देनी है 2 बूंद। अगर 2 किलो से नीचे है, 1-1.5 किलो, तो आपको देनी है 1 बूंद। बाकी अपने जो वेट है भाई उनसे सलाह लेना, ठीक है ना, सलाह लो और उस हिसाब से दो। बाकी अपने हिसाब से तो भाई अगर आपका डॉग 2 किलो से ऊपर है तो आप 2 बूंद दो, अगर नीचे है तो 1 बूंद दो। बाकी ये मेन यूज होता है इंसान के बच्चों में भाई, उनके लिए भी भाई लीवर के लिए यूज होता है, बोन साइज अच्छा होता है इससे। तो डॉग्स में भी देते हैं, जितने डॉग्स को दिया है ना भाई, बेस्ट रिजल्ट है, मैं खुद दे रहा हूँ तो बेस्ट रिजल्ट है। बाकी आप सलाह ले लेना भाई, अपने आसपास में जो कोई डॉक्टर है वेट है, तो उससे बात करके अपने उसी हिसाब से आप दे देना अपने डॉग को। मैं उसका है ना स्क्रीनशॉट लगा दूंगा वीडियो के साइड में, आप देख लेना और ले लेना। 3 चीज है भाई, ये 3 चीज यूज करके देखो और फिर मेरे को रिजल्ट बताना, कमेंट कर देना कि भाई रिजल्ट कैसा आया है। डिवॉर्मिंग, सबसे पहले आपको डिवॉर्मिंग करनी है टाइम टू टाइम। डिवॉर्मिंग के बाद में आपका लीवर टॉनिक आता है, लीवर 52 का आता है भाई, हिमालय का, ठीक है, डॉग्स का, वो यूज कर सकते हो। अगर वो यूज नहीं करना तो ब्रोटोन के नाम से आता है, ब्रोटोन भी बेस्ट है भाई, वो यूज कर सकते हो। पपी की एज के हिसाब से आपको उसको देना है, 1 ml देना है भाई, ठीक है, सुबह शाम। अगर ज्यादा छोटा है तो 1 ml एक ही टाइम, ठीक है। अगर थोड़ा बड़ा है तो 1 ml सुबह, 1 ml शाम को, 2 ml दे सकते हो। तीसरी चीज है बोनीसैन के नाम से है भाई, वो 1 बूंद, ओनली 1 बूंद आपको डालनी है खाने में, या मुंह खोल के मुंह में डाल देना, सुबह या शाम, एक एक बूंद। बाकी आप डॉक्टर से बात कर लेना। बाकी कमेंट करके ये और बता देना ये वीडियो आपको अच्छी लगती है या नहीं लगती है, व्लॉग बनाऊं या यही बनाऊं, ठीक है, कमेंट जरूर कर देना भाई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पेज को कर लो फॉलो, फेसबुक पे भी है और यूट्यूब पे भी है, सब्सक्राइब कर लो चैनल को।